ओए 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 फ्रॉग, वाह। चलो इसको हटाते हैं और इधर रखते हैं। वाह वेरी नाइस। चलो चलो चलो, हटो हटो हटो। तो इसके अंदर देखते हैं ये क्या है। वाह पुलिस कार, वाह वेरी नाइस। चलो इसको चला के इधर रख देते हैं। इसको क्लीन कर देते हैं थोड़ा सा। वाह जेसीबी, अमेजिंग, वाह नाइस। चलो इसको चला के देखते हैं। वाह ये तो मिट्टी भी खोदती है, वाह। चलो इसको पीछे करके देखते हैं। वाह ये तो आगे भी हो रही है और पीछे भी हो रही है। चलो ये देखते हैं इसके अंदर क्या है। इसके को खोद के और इसमें से निकालते हैं इसके अंदर क्या है। वाह सुपर कार, वाह ये दोस्तों बहुत तेज चलती है। चलो इसको रख देते हैं इसकी बॉक्स के अंदर, देखते हैं इसके अंदर क्या। वाह रैबिट। चलो इसको चला के देखेंगे ये चलता है कि नहीं। तो इसको ऑन कर देते हैं, ये देखते हैं चलता है कि नहीं। वाह रैबिट, वाह अमेजिंग, वाह वेरी नाइस। हाँ दोस्तों ये ट्रेन चलती हुई आ रही है। हाँ चलो देखते हैं ये कहाँ तक जाती है। ये आ गई ट्रेन, वाह वेरी नाइस, वाह वाह। अरे अरे अरे, बचाओ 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 बचाओ, बच गई। चलो चल रही है ट्रेन हमारी। आगे देखते हैं कहाँ तक जाती है। वाह वेरी नाइस, वाह क्या ट्रेन है, वाह परफेक्ट। वाह इस मट्टी के अंदर देखते हैं इसके अंदर क्या है। वाह चिड़ियों का घोंसला, इसके अंदर अंडे भी हैं, वाह वेरी नाइस। ये देखते हैं क्या है, ये डॉल, वाह इसको बिठा देते हैं और इसके अंदर देखते हैं जमीन के अंदर क्या है। सब्सक्राइब जरूर कर लेना। वाह टेम्पो, ये फट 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 फट, मंकी वेरी नाइस, वाह। दोस्तों ये तो गाने भी गाता है। ट्रैक्टर, ट्राली, खरगोश, हेलीकॉप्टर। चलो दोस्तों इस हेलीकॉप्टर को चला के देखते हैं। वाह वेरी नाइस, पी पी पी। ये तो हर हेलीकॉप्टर उड़ भी जाता है, वाह। और ये ट्रेन आ रही है इधर से, इधर किधर जाती है। वाह ये तो अपने सीधे वाले रास्ते पे गई। हम सोच रहे थे कि घूमेगी, ये तो नहीं घूमी। और इस जेब्रे को इसके अंदर रख देते हैं। वाह चलो, वाह नाइस, वाह डिलीवरी बॉय। चलो इसको देखते हैं ये जाता है नहीं जा पाता है। अपनी गाड़ी को ऑन करते हैं और देखते हैं। वाह ये पेडल मारने लगा है लेकिन इसकी गाड़ी चल नहीं पा रही है। वाह वाह मस्त है। और रैबिट, इसको देखते हैं चल पाएगा कि नहीं। इन दोनों की फाइट करवाते हैं, देखते हैं कौन पीछे कर दे। हाँ ये तो रैबिट ज़्यादा ताकतवर है और यही गिरा देगा इसको। वाह चलो इसको रैबिट को देखते हैं ये ट्रेन की पटरी को पार कर पाता है कि नहीं। ये तो आगे नहीं बढ़ पा रहा है क्योंकि इधर ट्रेन आ रही है। और वाह वेरी नाइस। चलो ये हाउस को देखते हैं और इसको आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं। वाह तितली, ये भी चल रही है, वेरी नाइस। ओ नो नो नो, ये तो ट्रेन गिरी हुई है इधर। चलो इसको खड़ा करके आगे बढ़ा देते हैं। चलो वाह ये डॉल तो उल्टा लटका हुआ है इसमें। चलो इसको उतार के और इसे अच्छे से रख देते हैं फिर। ओ नो नो, ये तो गिर गया है। इसको अच्छे से बिठा लेते हैं और एक साइड रख देते हैं। फिर देखते हैं कि ये वाह वाह, ये तो बेबी भी घूमता है, नाच भी लेता है। नाइस नाइस, वाह वेरी नाइस। इधर ये देखते हैं दोस्त, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो को लाइक भी कर देना। ये जैसे मट्टी